हेलो गाइस, आज तो दिन यार बेकार जाने वाला लग रहा है। केस्टपुर में बहुत देर खड़ा रहने के बाद कुछ मिला नहीं, तो मुझे वहाँ से इंड्राइव पे आपका शाम बाज़ार का राइड मिला। शाम बाज़ार 5 पॉइंट क्रॉसिंग, मैं शाम बाज़ार चला आया। अभी फ़िलहाल शाम बाज़ार में हूँ। शाम बाज़ार का राइड कंप्लीट हो गया है। 5 मिनट हुआ, अभी तक कुछ खास मिल नहीं रहा है। अब छोटा मोटा भाड़ा 20 रुपया 30 रुपया, बड़ा भाड़ा एक भी नहीं है। अभी वेट करते हैं, बड़ा भाड़ा तो मिलेगा। चलो, क्या होता है नहीं होता सब शेयर करूँगा आप लोगों के साथ में। रहना, वीडियो एंड तक देखना। अच्छा लगे लाइक करना, दोस्तों का शेयर भी कर देना। मिलते हैं अगले राइड पे, बताता हूँ कहाँ की राइड मिली। लेट्स गो।